ये देखिए, ये एग बिरयानी बहुत ही बढ़िया बनकर आई है। चावल का एक एक दाना बिल्कुल खिला खिला है। बहुत ही यमी और बहुत ही फ्लेवरफुल बनी है ये बिरयानी। और साथ ही मैंने इसे बहुत ही आसान स्टेप्स में बनाया है, जिससे कि बहुत ही कम समय में ये बिरयानी बनकर तैयार हो गई है। बिरयानी के रायते के साथ आप इस एग बिरयानी को सर्व करें। बिरयानी की रायते की रेसिपी जानने के लिए मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कर लें। तो चलिए फिर इस झटपट से बनने वाली एग बिरयानी की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। मैं हूँ रिया और आपका स्वागत है रेसिपीज विद रिया में। जब भी कभी बिरयानी खाने का मन करता है तब हम यही सोचते हैं कि काफ़ी लंबा चौड़ा प्रोसेस है बिरयानी बनाने का और काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग होता है बिरयानी को बनाना, तो हम नॉर्मल डेली लाइफ में बिरयानी नहीं बना पाते। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही सुपर क्विक और सुपर इजी मेथड लाई हूँ बिरयानी बनाने का। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एग बिरयानी की रेसिपी, और इसे मैंने जिस मेथड से बनाया है उसमें आपका काफ़ी टाइम भी बचेगा बिरयानी बनाने में और आपकी बिरयानी बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल और बहुत ही टेस्टी बनकर आएगी। तो आप भी इस एग बिरयानी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको रेसिपी पसंद आ जाए तो इसे लाइक ज़रूर कर दें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर कर दें। तो चलिए फिर इस एग बिरयानी की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। बिरयानी बनाने की शुरुआत हम अंडों को उबालने से करते हैं। तो यहाँ पर मैंने 3 अंडों को उबलने के लिए रख दिया है। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और लो फ्लेम पर हम इसे ढक देंगे 10 मिनट के लिए। 10 मिनट के बाद जैसे ही पानी में अच्छे से बॉयल आ जाएगा, हम गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और कुछ सेकंड के बाद हम गैस बंद कर देंगे। बंद करने के बाद मैं ढककर छोड़ दूंगी अंडों को 10 मिनट के लिए। 10 मिनट के बाद हम अंडों को गर्म पानी में से निकालकर नॉर्मल पानी में डाल देंगे, जिससे कि अंडे थोड़े से ठंडे हो जाए और इन्हें छीलने में आसानी हो। तो अंडों को छील लेते हैं। तो एक प्लेटफॉर्म पर हल्का हल्का सा क्रैक करते हुए मैं अंडों को छील लूंगी। इसी तरह से मैंने सभी अंडे छील लिए हैं। खड़े मसालों में मैंने यहाँ लिया है एक तेजपात का पत्ता, 2-3 लौंगे, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ी सी जावित्री और एक दालचीनी का टुकड़ा। साथ ही मैंने थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और बारीक कटा पुदीना लिया है। 3 से 4 मैंने मीडियम साइज की प्याज ली है, जिन्हें मैं पतले लंबे टुकड़ों में काट रही हूँ। इसी तरह से मैं सभी प्याज काट कर तैयार कर लूंगी। मैंने यहाँ पर 2 हरी मिर्चें ली हैं, इनके डंठलों को निकाल लेंगे और हरी मिर्चों को भी मैं लंबे लंबे पतले पतले टुकड़ों में कट कर लूंगी। यहाँ पर मैंने 2-3 चम्मच के करीब दही लिया है, ये घर का फ्रेश दही है। साथ ही यहाँ पर मैंने 1 चम्मच दूध लिया है, इसमें मैं कुछ केसर की पत्तियाँ डाल रही हूँ, जिससे बिरयानी के जो चावल होंगे उनमें कलर बहुत अच्छा आएगा। यहाँ पर हमने लिया है 1 गिलास चावल, यहाँ में मैंने बासमती राइस का यूज़ किया है। आप चावल को नापने के लिए किसी भी गिलास का, कप का, कटोरी का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने 1 गिलास बासमती चावल लिया है, इसे हम धो लेते हैं। चावल को धोने के बाद मैं इसमें पानी डाल दूंगी और 10 मिनट के लिए चावलों को छोड़ देंगे। यहाँ पर हमने जो अंडों को उबाला था, इसमें थोड़ा सा हल्दी का पाउडर और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे, जिससे कि फ्राई करने के बाद अंडों में बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। तो यहाँ पर मैंने एक प्रेशर कुकर में 3 बड़े चम्मच ऑयल गर्म होने रख दिया है। जैसे ही ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा, हम इसमें सबसे पहले सारी प्याज डाल देंगे और प्याज को हमें अच्छा सा डार्क गोल्डन ब्राउन करना है, जिससे कि बिरयानी में ब्राउन प्याज यूज़ होती है, बिल्कुल उसी तरह से हमें प्याज को फ्राई कर लेना है। और जैसे ही प्याज ब्राउन हो जाएगी, हम इन्हें निकाल लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर तीनों अंडों को डाल देंगे फ्राई करने के लिए और एक नाइफ़ की मदद से हल्का हल्का सा कट लगा देंगे अंडों में, जिससे कि ये फटे नहीं। तो अंडों को भी हम मीडियम आंच पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे प्रेशर कुकर में ही। जैसे ही अंडे हमारे फ्राई हो जाएंगे, हम इन्हें भी निकाल लेंगे। अब बारी आती है बिरयानी बनाने की। तो यहाँ सबसे पहले हम डाल रहे हैं अपने सारे खड़े मसाले। ऑयल में हमने खड़े मसाले डाल दिए हैं और अच्छे से इन्हें फ्राई कर लेंगे, भून लेंगे, जिससे कि सारे मसालों का फ्लेवर ऑयल में आ जाए। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज, थोड़ा सा हमने जो फ्राइड अनियन करा है अभी वो डाल देंगे, हरी मिर्चें डाल देंगे और अच्छे से भून लेंगे। प्याज और हरी मिर्च को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हमने यहाँ पर लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पर मैं 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ और अदरक लहसुन के पेस्ट को भी अच्छी तरह से भून लेंगे। जैसे ही हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट भून जाएगा, इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं दही। दही डालने के बाद हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे। हमें लो फ्लेम पर दही को अच्छी तरह से भून लेना है, लगातार चलाते रहें, जिससे कि हमारा दही फट ना जाए। तो अच्छे से इसे भूनने के बाद हम इसमें मसाले डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और साथ ही मैंने डाला है बिरयानी मसाला। ये आप किसी भी ब्रांड का शाही बिरयानी मसाला यूज़ कर सकते हैं। तो बिरयानी मसाला डालने के बाद इसे अच्छे से मिला लें और थोड़ी देर के लिए इन मसालों को भी भून लें। तो यहाँ पर हमारा मसाला जो है दही का बिल्कुल अच्छी तरह से भूनकर तैयार हो चुका है।
अब मैं इसमें पानी डाल देती हूँ। तो मैंने यहाँ पर 1 गिलास चावल का यूज़ किया है, जिसमें मैं सवा गिलास पानी डाल रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर पानी डाल दिया है। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा धनिया और थोड़ा सा पुदीना पत्ता भी डाल दूँगी, और साथ ही साथ मैं इसमें थोड़ा सा जो नमक है जो वो हम अभी डाल देंगे। जितना भी टोटल बिरयानी में हमें नमक डालना है, सारा नमक हम एक साथ अभी डाल देंगे। नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिला लें। तो अब हमारा ये पानी बिल्कुल रेडी हो चुका है, बस बारी आती है चावलों को डालने की। तो चावलों की हमें यहाँ पर लेयरिंग करनी है। तो मैं सबसे पहली वाली लेयर लगा रही हूँ। तो मैंने सबसे पहले चावल डाल दिए हैं पहली लेयर में। उसके बाद मैंने एक एग रखा है फ्राई, और उसके बाद मैंने जो ब्राउन अनियंस बनाई थी वो डाल दी हैं, और थोड़ा सा पुदीना और धनिया पत्ता ऊपर से डाल दिया है। इसी तरह की दूसरी लेयर हम इसके ऊपर बनाएंगे। तो वापस से मैंने इसमें चावल डाल दिए हैं ऊपर। उसके बाद हम इसमें अंडा रख देंगे, तो मैंने फ्राई किया है दूसरा एग। उसके अलावा मैं यहाँ पे फ्राइड अनियन और धनिया पुदीने के पत्ते डालूंगी। इस तरह से दूसरी लेयर बन गई है, और थर्ड लेयर बनाने में हम अपने बाकी सारे चावल डाल देंगे। तो सारे चावल डालने के बाद हमें सेम प्रोसेस करना है कि हम इसके ऊपर फ्राइड अनियन डाल देंगे, एग डाल देंगे, धनिया पुदीने के पत्ते डाल देंगे। तो ये सब डालने के बाद हमारी तीनों लेयर अच्छे से कंप्लीट हो गई हैं। बस अब हमारी बिरयानी पकनी बाकी है। तो उससे पहले मैं यहाँ पर 2 चीज़ें और डालने वाली हूँ। तो यहाँ पर हमने इसको लेयरिंग कर दिया है। इसके बाद जो हमारा केसर वाला दूध था वो हम इस तरह से ऊपर इस तरह से घुमाते हुए डाल देंगे, जिससे कि हमारे चावलों में अच्छा सा कलर आ जाए। साथ ही साथ मैं यहाँ पे केवड़ा वाटर की 2-4 बूंदे डाल रही हूँ, जिससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी हमारी बिरयानी में। और इसके बाद बस अब हम इसे ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे। तो मैं एक कुकर का ढक्कन बंद कर देती हूँ, और हाई फ्लेम पर हमें इसमें 2 सीटियाँ लेनी है। तो जैसे ही हमारी सीटी आ जाएंगी दोनों, तो हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और कुकर को पूरा ठंडा होने देंगे। कुकर को पूरा ठंडा होने के बाद खोलेंगे और चेक करेंगे, तो बहुत ही बढ़िया से हमारी बिरयानी रेडी हो चुकी है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और बहुत ही खिली खिली बिरयानी बनकर आई है। अंडा बिरयानी बनकर तैयार है। बिरयानी के रायते के साथ आप इसे सर्व करें। बिरयानी के रायते की रेसिपी जानने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना बिल्कुल भी ना भूलें।